नमस्कार मित्रों, पहला प्रणाम, जय जय भूमि, जय उत्तराखंड। आशा करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी एकदम स्वस्थ मस्त हूँ मित्रों। आज वीडियो की शुरुआत हो रही है सवेरे के 8:30 बजे से और वीडियो की शुरुआत हो चुकी है। तो दिखाते हैं दिन भर में क्या क्या होने वाला है। तो बने रहिए अंत तक। मन वालों को चैनल के साथ, चैनल में नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर लाइक कमेंट करें। अपना प्यार आशीर्वाद लगातार मन वालों को चैनल के साथ बनाए रखें। उससे पहले आपको मौसम का नजारा दिखाते हैं, कैसा मौसम है आज हमारे पहाड़ में। सवेरे सवेरे यहाँ पर बकरी का दो गर्म होने लग गया है और गरिमा यहाँ पर ब्रुश करने लग गई है। अभी उठ रही है गरिमा, देखो कई दिनों से वहाँ उसमें ठहरे बंधन में। तेरा क्या चल रहा है? हैं? कमर में चसुक पड़ गया कसके खा बेल जहाँ तो ज्यादा खा दी ने, कमर में ज्यादा दूध दूध पी ली, नेल तेल पी ली। ये गया बकरी का नाश्ता। ये नाश्ता हुआ मित्रों, दिन में मिलेगा खाना। मैं पूछाऊँ, रुक तो जोड़ ला जोड़ देखी तय गावला बाजन तू गावला बाज भी अगलो कौन फिर जोड़ हेला छुआ गुड माउन। मोती को यहाँ पर बांध के आऊँ और यहाँ पर हल्की धूप आई है। अभी धूप वैसे भी धीरे धीरे कम होती जा रही है। देखिए बिल्कुल बादल छा गए हैं, लेकिन थोड़ी देर यहाँ पर घास खाएगा क्योंकि जब से बाघ ने इस पर हमला किया तब से चर नहीं रहा है। नहीं तो ये पूरे दिन भर चरने के बाद शाम को आता था घर को ले जा रहा हूँ। ये थोड़ा सा सड़ी पड़ी सी लकड़ियाँ हल्की हल्की दो पकाने के लिए हो जाती हैं, काम बाहर से आ जाती हैं। और मोती इतना डर रहा है, मैं उधर से आया ना, ये ऐसे देख रहा है बिल्कुल क्या आ गया करके, ऐसे ऐसे देख रहा है। बहुत ही डर रहा है यार, उस दिन से क्या कहूँ मैं, इतना डरा दिया बाघ ने इसको। ओ ईजा भी आ गई, देखो मित्रों आ गई, देखो ये लाठी डंडे से लाइसो के आ गई ईजा, 1 साल बाद आ गई हम। पहला ये देखो ईजा भी आ गई। लुई भी खुश हो गया, देखो ये लुई इधर देखो, इधर देखो। चाय चल रही है अभी, तो मैडम बोल रही है अभी आज गुड़ और फेंकना पड़ता है। अगर ये गोबर आज तो गरिमा आ गई गोबर फेंकने के लिए, आ तो गरिमा फेंकी गोबर में देखो आए तू। हाँ गरिमा मुड़ में धरता बच्चों के जैसे वो खाने में लगी वो ऐसे क्या है यार मित्रों इसका, ये देखो ये सारा खा दिया गरिमा हो। ये तो आज फिर से पत्थर सारने का काम शुरू हो चुका है। तो आज दिन भर पत्थर सारूंगा मैं, क्योंकि अभी मिट्टी भी इकट्ठी करनी थी, लेकिन मिट्टी का कुछ पता नहीं चल रहा। मिट्टी गीली है और मौसम फिर से खराब हो चुका है। ये शुरू हो चुका है मित्रों ढुलाने का काम। बहुत ही ज्यादा ठंड बढ़ गई है मित्रों, आज बहुत ही ज्यादा ठंड बढ़ गई है। तो इसने देखो ऐसे पीछे घूम के भैंस का अकल देखी, भैंस की अपना वहां से वाई वाई कर रहा है, पीछे घूम रहा है ऐसे और उसको पिला दिया। यार कितना होशियार है, सब होशियार हो गया आजकल यार मित्रों, भैंस भी होशियार हो गया। ये पीछे मुड़ के इसको पिला दिया ये छोटू को। ये छोटी छोटी है हमारी, छोटी छोटी नन्नी मुन्नी सी मुन्नी, मुन्नी सी मुन्नी। ये ना मुन्नी डांस करो, मुन्नी डांस करो मुन्नी। मित्रों देख के पालक का कापा गरिमा ने बनाया है आज खाना। खाना पीना तो हो चुका है, अब काटते हैं बेटू भैंस के लिए। बेटू दिखाते हैं आपको बेटू क्या होता है, कितना चट्टान है। ये काटते हैं यहाँ से जाके बेटू भैंस के लिए। ये इतना है यहाँ, ये होता है बेटू। तो ये काटा खड़क और ऊपर काट रखा है बेटू। दोनों को लगा के एक पुले से ज़्यादा हो गया है। तो मिल के पकड़ तभी में लुआव से है, लुआव छुट लागल लुआव छुटल लीजिए। चिल्लाए लग गए, पादों आंगून है सब बेटू का पादों चिल्लाए लग गए। ये देखो ऐसा करना पड़ता है। हाँ ये दीवार अलग अलग कर ले, चाहे बीच में लुआव से काट दो। आदू काट दे आए पल तरफ लीजिए, उल्ला लीजिए तो ला तो खाई जल तो फिर उसमें भी दिन आ रहा खुटा बना खींचना तो लुआव काट पानी दो, लुआव काट लेता वो तो आदू खींच आदू वो खड़क तो खाना भल के बेटू को नखा दो भल के टिब्बे गुड मार। हाँ लुआव मारना है कोई पात लगे बेटू तो गिजते न पंछी के वो बेटू बात में चिल्ला लगे आई टटका मनी फुटोन साहब एक दिन में पीना एक लोटी है भाई बेल बा में एक लोटी पिया ये पेज आइला खल पड़ता रहो। लगातार पत्थर ढुलान चल रहा है भैंसों के लिए। चारा काटने के बाद, चारा पत्ती काटने के बाद फिर से शुरू हो गया हूँ मैं। फोन कर फिर बकरा आगे को घर, एक बकरा आगो को घर कि बाल दो लगा फिर आंतु खिट्टिया घा कहाँ के पहला आ गई था। ये जा रही है ऊपर मोती को घास डालने के लिए, वहाँ से लकड़ी भी लाएगी।
भैं बेच दिन को मैं रही अकेले कटरो और लगना तो कोई हैं और लागो मगे मैं परेशान भैं बयान में तो खुशी रहे काम करने में परेशानी आई ना रहे नहरी बहुत दूर न जान भैं बयान में खुशी रहे जो लेकिन अब काम करने पड़ना से परेशानी होना रहे हम को तो ढूंढ खुश नहीं आई ले नाम खुश तो काकी तब उसी को लिखियो में दीदी छी आबे चाह बने यार मित्रों भैंस मेरे को लग रहा है बिकाऊ करनी पड़ती है कोई ग्राहक होगा तो बताना और ये क्या नाम कहते हैं तू आके चाय बनाना ठीक है कहाँ जा रहे हो यार देखो इन्होंने ये उधार दिया यार ये लकड़ी का कट गया नीचे गिरा दिया है अब इसको ठीक करना पड़ता है मेरे को इधर आओ हाँ आओ आई देखो 4 लकड़ियाँ रखे देखो ये 4 चूरे रखे हैं उसमें 4 चूरे भी नहीं ला पा रही देखो ये देखो ये गिर गए सब फूकी की तो ओह रे हाँ सारे गिर गए ये अब कचला बदबे लोनी दे सकें सब बिखर गए मित्रों वहाँ पर चाय पीने के लिए बैठा हूँ मैं थोड़ी देर यहाँ पर गरिमा बना रही है चाय सोनी खुल के कहाँ चली गई मेरी सोनी ये दूध भी पी के सब चला गया दूध भी पी के मेरे को लग रहा है ये घूम रहा है देखो ये खुल के आ गया इधर ये गरिमा लग गई शाम के जुगुद में यहाँ आपको 24 घंटे ये जला हुआ मिलेगा यहाँ पर इसमें भैंस का 2 पक रहा है 3 टाइम भैंस का 2 पक रहा है और 2 टाइम बकरियों का 2 पक रहा है अब मैं दान लागे होगा मैं तो दान उकर को दान खवा को भिजा भिजा बेर बढ़िया है क्या दान वो मैं लागी ना पशु आहार बढ़िया वाल गिट्टी वाल इतना बड़ा ये टब ले जा रहा हूँ इसको काहे के लिए मिट्टी छानने के लिए इसमें मिट्टी छानता हूँ मिस्त्री बुलाएंगे शायद हो कल ये देखिए और ये है छन्नी ऐसी छन्नी होती है हमारे वहाँ लोहे की देखिए तो छन्नी है ना मित्रों इससे छानते हैं मडुआ असली मडुआ छानने के लिए होती है और एक छोटी होती है इससे वो उससे छानते हैं गहत उगरा बुकरा को छानते थे लेकिन गहत अब होते नहीं है यहाँ पर उड़ियार जैसा है थोड़ा सा यहाँ पर अंदर पानी नहीं गया यहाँ पर मिट्टी वो कर रहा हूँ मैं खोद रहा हूँ और ये छान रहा हूँ इसको देखिए छान के निकाल रहा हूँ अलग से ये देखिए टब में भर रहा हूँ इसको छन्नी से मित्रों एक टब ये भर दिया मैंने एक टब ये भर दिया छान के यहाँ से ये देखिए यहाँ पर उड़ियार जैसा था थोड़ा यहाँ पर पानी नहीं गया अंदर इसलिए क्योंकि कल मिस्त्री को बुलाएंगे आ जाएंगे तो और पत्थर भी कुछ सार दिए मैंने मैं फ़िलहाल निकल रहा हूँ पड़ोस की तरफ को पड़ोस में थोड़ा सा काम है और मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाला है तो यार मित्रों ना मैं ऊपर के रास्ते से जा रहा हूँ यहाँ से ऊपर के पड़ोस में रोज़ मैं उधर से जाता था आज ऊपर के रास्ते से जा रहा हूँ पड़ोस वालों को थोड़ा सा डराते हैं अभी मैंने 2 बार आओ किया वो करें आदमी तो नहीं है कोई कर रहा है घुरड़ है कोई कर रहा है खांकड़ है और डराते हैं पड़ोस वालों की सिट्टी पिट्टी गोल हो गई वो प्राण प्राण तल्ले शिमरी की प्राण है तल्ले तल्ली मल्ले मली तो यार मित्रों पड़ोस वालों के तो होश उड़ गए सब ये अंदर को भाग रहे हैं फटाफट अपना सामान ले गए पर तू डर रहा है जी तो यार मित्रों पड़ोस वालों की तो बिल्कुल हवाई निकल गई हवाई उड़ गई मतलब देखो दरवाजे बंद करने लग गए थे अंदर के इतनी भयंकर डर गए होए तू लुक के चला भीतर तेल को क्या गो अब अपना भाड़गुड़ा पकड़ने भीतर कहीं बाहर ना आ रही है तो मित्रों टॉर्च की रोशनी से निकल गया हूँ मैं घर को पड़ोस से पड़ोस वालों को मैंने आज डरा दिया मित्रों और गरिमा देखो झोप मार के यहाँ पर खाना खाने लग गए मच्छी मच्छी आई है मित्रों और दूसरा ये है कि गरिमा खा रही है मच्छी भात और इसका बन रहा है रोटी मैं पड़ोस वाले डरा दी वहाँ कर दी मैंने मली पे उनका कोई जानवर से कोई क्या से अब यार खाना खाने का समय खाना बन चुका है बाहर गरिमा भी खाने लग गई मैं फटाफट खाना मंगाता हूँ अंदर ही बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है कल पता नहीं मौसम का क्या होता है 6 से 9 तक मौसम विभाग ने बता रखा है तो इसी के साथ वीडियो को करते हैं यहीं पे समाप्त तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी यार मित्रों जो भी है छोटी मोटी तो अपना प्यार आशीर्वाद इस वीडियो को जरूर देना आप तो चैनल में नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कमेंट करना अपना प्यार आशीर्वाद करना मुझे लोकल चैनल के साथ बनाए रखना तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाय।